तो दोस्तों आज हमारे पास आया है सैमसंग का A51 जो कि बाईपास तरीके से नहीं हो रहा है। तो हमने एक टूल की मदद से आज इसको किया है। तो आज आपको दिखाता हूँ देखो दोस्तों क्या करना है, और इसका टूल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहाँ से डाउनलोड करके आप इसको कर सकते हो। ठीक है, पहले मैं आपको चेक करा देता हूँ कि ये FRP लॉक है या नहीं। A51 सैमसंग A51 दोस्तों। ठीक है, अपन चेक कर लेते हैं कि आप किसी भी वाईफाई से कनेक्ट कर लेना, या तो सिम है तो सबसे बढ़िया है, नहीं तो वाईफाई से कनेक्ट कर लेना। और आगे प्रोसेस को बढ़ाते अपन देखो चालू हो रहा है दोस्तों। 1-2 मिनट का समय लगा ये, और आपको चेक करा दूंगा कि इसमें पैटर्न लॉक, FRP लॉक और गूगल अकाउंट लॉक है, दोनों ही लॉक इसमें हैं। तो इसका सलूशन क्या होगा दोस्तों, एक टूल की मदद से आज हम इसको करेंगे। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करना, स्किप करोगे तो दोस्तों आपको वापस शुरू से देखना पड़ेगा, क्योंकि इसमें एक सेटिंग करनी पड़ेगी आपको उस टूल से, उसके बिना नहीं होगा। और एक है जो स्टार हैज 0 स्टार हैज, तो आपको पता ही होगा नॉर्मल जो अपन डिस्प्ले चेक करते हैं सैमसंग की, वो है। ये कोड आपको याद रखना है और सिंपल तरीके से हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, ये देखो चालू हो रहा है दोस्तों, थोड़ा सा समय ज़्यादा ले रहा है। ये चालू हो चुका है दोस्तों अपना फ़ोन। ये देखो दोस्तों पैटर्न लॉक है इसमें, तो अपन इसको आगे बढ़ते हैं। ठीक है, पैटर्न लॉक मैंने सब ट्राई कर लिया, फिर नहीं हुआ, तो अब इसको एक टूल की मदद से इसका FRP बाईपास कर देंगे अपन। देखो यहाँ पे गूगल अकाउंट लॉक है। ठीक है, लॉक नहीं होता तो यहाँ स्किप का ऑप्शन आ जाता, नेक्स्ट भी करके देख लेते हैं अपन। ठीक है, ये अकाउंट लॉक है। अब तो क्या करना है आपको, अपने कंप्यूटर की डिस्प्ले पे आना है। ठीक है, एक सॉफ्टवेयर का नाम बताऊँगा आपको, वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है। उस सॉफ्टवेयर की मदद से ही ये आपका आगे का प्रोसेस होगा। ठीक है, ये एंड्रॉयड यूटिलिटी आपको डाउनलोड करना है, जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ठीक है, आपको क्या करना है, आपकी डिस्प्ले पर स्टार हैज 0 ये कोड डालना है, और यहाँ पे देखो फर्स्ट नंबर का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना। ठीक है, और मोबाइल कनेक्ट कर देना। सिंपल सा तरीका दोस्तों, कोई ज़्यादा आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं है। ऑटोमेटिक आपका FRP बाईपास हो जाएगा, वो डायरेक्ट मोबाइल होम स्क्रीन पे आ जाएगा। ये देखो मैंने स्टार हैज 0 वाला इसमें प्रोसेस कर दिया, ये चालू है। ठीक है, अब ये हो रहा है। ठीक है, ये देखो यहाँ पर अपने मॉडल चूज़ कर लिया। अब इसका G लॉक अपन रिमूव कर देते हैं। ठीक है, ADB, अब ADB से कनेक्ट हो रहा अपना मोबाइल। 10 से 15 सेकंड का समय लगेगा दोस्तों ये, पर 100% हो जाएगा। ठीक है, देखो ये कनेक्ट हो गया। अभी इसने परमिशन मांग रहा है ADB की, अलाउ कर देना इसको दोस्तों। ठीक है, राइट क्लिक करके अलाउ कर देना, फिर सब कुछ ये ऑटोमेटिक कर लेगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, और आपका मोबाइल होम स्क्रीन पे ला देगा। सेम UMT वाला प्रोसेस है दोस्तों, जो UMT से नहीं हो रहा है पर इससे हो रहा है। जो UMT में सैमसंग वाला टूल है ना, सेम वही प्रोसेस है दोस्तों, पर ये बाईपास आपको ये सॉफ्टवेयर ऑनलाइन मिल जाएगा और आपका काम हो जाएगा। तो दोस्तों अपना मोबाइल होम स्क्रीन पे आ गए, और आपको मॉडल चेक करा देता हूँ, सैमसंग A51 ही है। ठीक है, ये देखो दोस्तों, अबाउट में गए, सेटिंग, सैमसंग A51। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना।